स्वागत है चैनल व्याट हर्बल में। मैं आपको बताने जा रहा हूँ गैशियनेगो कफ सिरप के बारे में। यह सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी में बहुत लाभदायक है। खांसी, जुकाम, नज़ला आदि को ठीक कर देता है, जैसे कि एलर्जी, मौसम के कारण होने वाली एलर्जी, गले में खराश, छाती में जमा बलगम ठीक हो जाता है। जिन्हें सोने के समय छाती में सांस की आवाज आती है वो ठीक हो जाती है। निमोनिया और बंद नाक ठीक हो जाता है। जिनको बदलते मौसम के कारण खांसी जुकाम हो जाता है वो ठीक भी हो जाता है। निगोस या कफ सिरप 2-3 लगातार शीशी पीने से रोजाना सर्दी खांसी नहीं होती। यह आयुर्वेदिक है और जड़ी बूटियों से बनी हुई है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। यह पूरी तरह से सुरक्षित है। इसे कोई भी व्यक्ति किसी भी उम्र का डॉक्टर की सलाह से ले सकता है। आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब, शेयर अपने दोस्तों में कीजिए। मेरा नाम सुग्रीव कुमार है।